हेलो फ्रेंड्स, आई एम रिचा एंड वेलकम टू माय रिची रिच किचन एंड लाइफ स्टाइल। आज मैं आप लोगों के सामने बहुत अमेजिंग सी रेसिपी लेके आई हूँ, चॉकलेट मग केक। इसे आपके घर में अगर कोई गेस्ट भी आया ना तो उन्हें फटाफट से 1 मिनट में बना के भी खिला सकते हैं। मैंने ये नॉर्मल कॉफ़ी मग लिया है, पुराने टाइम का मत लीजिएगा, नहीं तो वो आपके माइक्रोवेव में फूट सकता है। तो यहाँ पे मैंने ले ली है 4 टेबल स्पून मैदा, रिफाइंड फ्लोर। आप इसे अगर व्हीट फ्लोर से बनाना चाहें तो वैसे भी बना सकते हैं, लेकिन ये मैदा से ज़्यादा टेस्टी लगता है। और यहाँ लिया है मैंने कोकोआ पाउडर। सारे मैं जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनकी क्वांटिटी को मेंशन कर दूंगी। यहाँ पे मैंने लिया है पाउडर शुगर, जिसको मैंने घर पे ही ग्राइंड किया था, उसको छान लिया था मैंने रखने के पहले। यहाँ मैंने लिया है बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा। अब इसे बहुत ही अच्छे से हम इसे फोक से मिक्स कर देंगे, जिससे इसमें कोई भी इसमें दाने होंगे तो फिर वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। फोक से मिक्स करिएगा तो ज़्यादा अच्छे से रहेगा। यहाँ मैंने लिया है 1 चम्मच वेजिटेबल ऑयल, और इसके बाद हम यहाँ पे लेंगे 1 चम्मच कंडेंस्ड मिल्क। और एक ये देखिए यहाँ पे मैजिक कंडेंस्ड मिल्क हमेशा स्पून में चिपक जाता है, चाहे वो स्टील का हो चाहे प्लास्टिक का। यहाँ मैंने लिया है ऑयल, तो वो बहुत ही ईजिली यहाँ पे अच्छे से निकल गया है। यहाँ मैंने लिया है 1 टेबल स्पून मिल्क, यहाँ लिया है चिल्ड मिल्क होगा। ये ली है मैंने 2 बूंद यहाँ वनीला एसेंस की, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है केक में। और यहाँ मैंने ली है फ्रेश अमूल क्रीम ली है, अगर आप चाहे तो फ्रेश मलाई भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको हमें अच्छे से फोक से मिक्स कर देना है। आप चाहे तो इसमें चॉकलेट चिप्स डाल सकते हैं, या फिर कोई चॉकलेट कुकी आपके पास है तो उसको भी क्रश करके आप हल्का सा, बहुत पाउडर, फाइन पाउडर नहीं रहना चाहिए, आप इसमें डाल दीजिए अच्छे से इसको मिक्स करने से बाद में। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा 1 चम्मच मिल्क और डाल रही हूँ, क्योंकि ये टाइट हो रहा है इसका बैटर। हमें ये बिल्कुल स्मूथ चाहिए जैसा केक का बैटर होता है। फ्रेंड्स, ये केक बहुत जल्दी बनता है, आप इसको बहुत फटाफट बना सकते हैं। चॉकलेट केक खाने का मन है तो कोई तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें एग भी नहीं है और कोई ज़रूरत भी नहीं है। इसको मैं कर लूँगी 1 मिनट के लिए सिंपली माइक्रो, जिसमें हमने खाना गर्म करना होता है। देखिए फ्रेंड्स, कितना अमेजिंग केक बन के आया है। मैंने इसमें बाद में चॉको चिप्स डाल दिया था, मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। बहुत ही स्मूथ और बहुत ही फाइन टेक्सचर है इसका। मेरे मुंह में पानी आ रहा है तो लग रहा है ना, ये बहुत अमेजिंग, और ये खाने में भी नो डाउट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगी और भी फ्लेवर के आप लोग मग केक चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। मैं आप लोगों के लिए बैक टू बैक बहुत सारे केक की रेसिपीज लाऊंगी, पहले भी ला चुकी हूँ। लिंक और भी केक का और कुकीज़ का मैं आप लोग के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिल कर दूँगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि लेटेस्ट अपडेट आपके पास तुरंत पहुंच जाए, आप उसे जल्दी से देख पाएँ। और सबको शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में। मेरे इंस्टा पे मुझे फॉलो कीजिएगा, मेरे फेसबुक पेज पे भी मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, बाय बाय।